हाय एवरीवन, मुझे ये जगह बहुत ही पसंद आ रही है क्योंकि दरख्त के नीचे अगर आप बैठ के कलाम को पढ़ें और शुक्रगुजारी के गीत गाएं, कितना ही मज़ा आता है। एंजॉय करने का दिल करता है। कितना प्यारा लग रहा है, मौसम भी बहुत अच्छा है। और आज यहाँ पर आ रहे हैं फास्टर शहबाज गिल, जो कि लंदन से हैं, यूके से हैं। मैंने अपनी गाड़ी यहाँ पर किया ताकि आज हम इंजॉय करेंगे उनकी सर्विस को, वर्शिप को जो आप करेंगे खुदा के लिए। तो चलते हैं चर्च में।